हाय फ्रेंड्स, मैं हूं जयंती और आप देख रहे हैं मेरा चैनल स्टे फिट। सर्दियां शुरू हो गई हैं और बदलते मौसम के साथ साथ सर्दी, जुकाम, खांसी जैसी प्रॉब्लम भी स्टार्ट हो जाती है। आपकी इसी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए मैंने ये वीडियो प्रिपेयर किया। इस वीडियो को मैंने 2 पार्ट्स में डिवाइड किया है। फर्स्ट पार्ट है एक्सरसाइज का पार्ट और सेकेंड पार्ट है होम रेमेडीज का पार्ट। हमारी फर्स्ट एक्सरसाइज है ब्रीदिंग एक्सरसाइज। आपको राइट नॉस्ट्रिल से लंबी गहरी सांस लेनी है एंड देन लेफ्ट नॉस्ट्रिल से छोड़ देना है। फिर आपको लेफ्ट नॉस्ट्रिल से दोबारा से सांस लेनी है और उसे राइट नॉस्ट्रिल से छोड़ देना है। इसे आपको कम से कम 10 से 15 मिनट तक कंटिन्यू रखना है। और जो सेकेंड एक्सरसाइज है उसमें आपको अपने थंब एंड अपनी फिंगर की हेल्प से अपने नोज के इस एरिया को हल्के से प्रेस करना है और सर्कुलर मोशन में क्लॉकवाइज एंड एंटी क्लॉकवाइज आपको यहाँ पे हल्के हल्के मसाज करनी है, जिससे आपकी बंद नाक तुरंत खुल जाएगी। नेजल ड्रॉप और सलाइन सॉल्यूशन। नेजल ड्रॉप या सलाइन सॉल्यूशन आप बंद नाक को खोलने के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं। नेजल ड्रॉप आपको मार्केट में कहीं भी ईजिली अवेलेबल हो जाएगी और आप इसे घर पे भी प्रिपेयर कर सकते हैं। इसके लिए आप 3 टेबलस्पून आयोडीन फ्री सॉल्ट लें और 1 टेबलस्पून आप लें बेकिंग सोडा। इन दोनों को मिक्स करके 3 ml पानी में एक सॉल्यूशन तैयार कर लें। इस सॉल्यूशन को आप हर 3 घंटे में 4-4 बूंद अपनी नाक पे डालें और आप इसे बच्चों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। बच्चों के लिए आप इसे 2-2 बूंद आप बच्चों की नाक पे डालें, जिससे नाक तुरंत खुल जाएगी। हनी और काली मिर्च। 1 टेबलस्पून हनी में हाफ टेबल स्पून काले मिर्च मिक्स करके दिन में 3 बार लें। इससे आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और हेल्थ से रिलेटेड और अपडेट्स के लिए मेरे चैनल स्टे फिट को सब्सक्राइब करें। अगर आपने पहले से ही सब्सक्राइब किया हुआ है तो बेल आइकन पे क्लिक कर लें, जिससे आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। थैंक यू।